नेल आर्टिस्ट ने झट से 2 वार किए और लड़की के लंबे नाखून काट डाले। लड़की इतनी डर गई कि वहीं बेहोश होकर गिर पड़ी। नेल आर्टिस्ट ने चिमटी उठाई, चेहरे पर अजीब सा उत्साह झलक रहा था। उसने बड़ी सावधानी से लड़की का नाखून उठाया और नाखून पल भर में ही राख बन गया। असल में वो लड़की नहीं, एक बूढ़ी औरत थी जिसके नाखून पहले से ही सड़ चुके थे। गुस्से में नेल आर्टिस्ट ने एक बटन दबाया। लड़की को लगा कि अब वो बच गई, पर अगले ही पल वो जमीन में बने तहखाने में गिर गई। फिर नेल आर्टिस्ट ने दूसरी लड़की के नाखून काटने शुरू किए। पहले का दृश्य देखकर वो लड़की डर से कांप रही थी। उसकी आंखों में आंसू थे। उसे डर था कि कहीं उसके नाखून भी पास न हो। नेल आर्टिस्ट ने अंगूठा ऊपर उठाया और फिर नाखूनों को सोया मशीन में डाल दिया, जहां वो पाउडर में बदल गए। उसमें बहुत सारा लाल नेल पॉलिश भी मिला हुआ था। वो छलनी से उस मिश्रण को हिलाने लगी। जल्द ही उसने नेल पॉलिश को अलग कर लिया। लड़की कांपती हुई देख रही थी कि अब आगे क्या होने वाला है। नेल आर्टिस्ट ने शराब वाला बर्नर जलाया और पाउडर को गर्म करने लगी। फिर उसमें एक और रसायन मिलाया और किसी खास प्रक्रिया से सत्व निकाल लिया। वो इतनी खुश हुई कि कांपने लगी। लड़की को लगा वो कोई बम बना रही है। उसने सिरिंज में वो तरल भरा और नेल के सांचे में डाल दिया। फिर उसने हेयर ड्रायर से सुखाया और जल्द ही नाखून चमकने लगे। उसने एक नेल उठाकर हथौड़े से मारा और वो बारीक पाउडर में टूट गया। असल में उस लड़की की सुंदरता के नीचे चेहरे पर दाने भरे थे और उसके नाखून भी नकली थे। नेल आर्टिस्ट का मूड बिगड़ गया। वो खुद को ठगा हुआ महसूस कर रही थी और उसने दूसरी लड़की को भी तहखाने में फेंक दिया। फिर आई नीना की बारी। उसने कुल्हाड़ी उठाई। कुछ ही वारों में नीना के नाखून तोड़ दिए, लेकिन नीना के नाखून पहले दोनों से ज्यादा मजबूत थे। उसने माइक्रोस्कोप से जांच की और खुशी से उछल पड़ी। नीना मौका देखकर टूटी हुई नेल से अपनी हथकड़ी खोल ली और धीरे धीरे कुर्सी से उठ गई। नेल आर्टिस्ट इतनी खुश थी कि उसके मुंह से लार टपक रही थी। उसने हथौड़ा उठाया और पूरी ताकत से मारा, पर नीना का नाखून नहीं टूटा। फिर उसने आग से तपाया। नीना का नाखून हर परीक्षा में खरा उतरा। आखिर उसने नीना के नाखून को एक डिब्बे में रखा और उसे शोकेस में सजा दिया। नीना ने कसम खाई कि अब कभी जिंदगी में नेल आर्ट नहीं करवाऊंगी।